हाय नमस्ते, दिस इज मानसी गुलाटी, योर योगा एक्सपर्ट। आशा करती हूँ आप लोग निरोग हैं, स्वस्थ हैं और नियमित रूप से मेरे साथ योग कर रहे हैं। आज मैं आपको कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत सिंपल योगासन कराऊंगी, जिसको करने से आपको कोल्ड एंड कफ से 7 दिन में राहत मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ऑलवेज मेडिटेट योर बॉडी। इनहेल, exhale, gently rub your palm, keep it on your eyes, head down and release. So exercises के अलावा आपको 2 चीज़ों को फॉलो करना है। आपको लेना है काढ़ा में क्या क्या ऐड करना है, टर्मरिक ऐड करना है, ब्लैक पेपर ऐड करना है और जिंजर पाउडर। सेकेंड, आपको लेनी है स्टीम। तो आप स्टीम भी लीजिए, उसमें भी सेम चीज़ें हमें ऐड करनी है, ब्लैक पेपर, जिंजर एंड टर्मरिक। स्टीम लीजिए, 7 दिन में निजात पाइए। अब मैं बताऊंगी आपको बहुत सिंपल आसन। सबसे पहले हम करेंगे मंडूकासन। वज्रासन में बैठ जाइए। We are going to keep our hand in Brahma Mudra, close to our navel. Inhale very slowly, go down. रिलीज, रिलैक्स। सो ये बहुत ही ब्यूटीफुल आसन है। इसको 3 बार करिए, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब मैं आपको दूसरा आसन बताऊंगी, बाल आसन। बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग करेंगे। वज्रासन में ऑलरेडी हम बैठे हैं। धीरे से अपनी बॉडी को आगे लेके जाइए। सबसे पहले फोरहेड, Now crown of your head. धीरे से अपने हाथ पीछे की तरफ ले जाइए और बॉडी को पूरी तरह रिलैक्स करिए। चलिए अब दोबारा हम बैठ जाते हैं सुखासन में। और अब हम बहुत ही सिंपल नेक रोटेशन करेंगे, जिससे आपको बहुत इंस्टेंट रिजल्ट मिलेगा। अपने हाथ को घुटने की तरफ रख लेंगे और धीरे से अपने नेक को रोटेट करेंगे। रिवर्स, लास्ट वन। इनहेल, look up and hold your breath for 10 seconds. Exhale, lock your chin, release. मैं आशा करती हूँ आपको आज का एपिसोड अच्छा लगा होगा। Don't get strained to your body. Always stay healthy, happy and beautiful. We'll come back again. Thank you.